बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हॉटवेयर पर्ल के 3 2020 का चार्जिंग का स्विच है। स्विच हमारा इसके एड्रेस होता है ऊपर वाली साइड पे एक पॉइंट है। इस पॉइंट से तब ट्रैक हमारा मेन पीसीबी की दूसरी साइड पे देखें एक रजिस्टर है, एक कैपेसिटर है। यहाँ से तब ट्रैक इस आईसी में मूव कर रहा है। ये हमारी चार्जिंग की आईसी है। हमारे वीबस के 5 वोल्ट इस आईसी में इन होते हैं। वीबट के बनकर इस कैपेसिटर पर आउट होते हैं। इस कैपेसिटर से आउटपुट तब ट्रैक ये देखिए एक पॉइंट है। इस पॉइंट से तब ट्रैक फिर मेन पीसीबी की दूसरी साइड पे देखिए एक कैपेसिटर है, ऊपर एक फ्यूज है, फिर एक कैपेसिटर। यहाँ से तब ट्रैक सीधा हमारे बैटरी कनेक्टर पे जा रहा है।